तुमने सब ड्रॉप कर दिया? क्यों? आपके पास कुछ नहीं था ना? तो फिर भी कसम भाग गया से बहन चोद। अबे यार शॉटगन से ठोक रहा हूँ यार सबको। स्क्वाड है पूरा। सब अलग अलग घूम रहे हो। अरे यार नॉक बताओ ना। अबे पूरे स्क्वाड को शॉटगन से दे दिया भाई। स्क्वाड मार दिया मैंने शॉटगन से। पीछे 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 थी मार दिया। स्कोप दे दे भाई तू सिर्फ। कुछ नहीं चाहिए मुझे। वाह ये 6x दे दे मुझे सिर्फ। इसको ठोकता हूँ। ये ले ले तू। कौन है वो? देसी गन है क्या? 4x ड्रॉप किया वीर मैंने। चाहिए तुझे? 4x तो है मेरे पास। मुझे हेल्प चाहिए हेल्प। अबे यार लेवल 2 बैक। फ्लेयर गन नहीं चलाना? अरे मार देना। आजा आजा जल्दी से दे दे। जल्दी से दे दे। जोन क्लोज हो गया। कहाँ है मेरे लिए? इसने फायर किया ना अभी? ये तो मुझे ही मरवाने वाला था। दोपहर में क्या हुआ पता है? फ्लेयर गन मेरे हाथ में थी। मैं बोल अब कहाँ पे बंदा है? घर के अंदर है बंदा। दो नॉक। अंदर भी एक नॉक। अबे और एक बाकी होगा ना? कितना लूटोगे यार? सब में मार। अबे इसके पास भी फ्लेयर है। अबे वाह इसके पास भी एमो थी। इसके पास भी एमो थी फ्लेयर की। वाह हेल्प किट मिले देना एक अब। हेल्प हेल्प किसको हेल्प चाहिए? सब तो यहाँ पे है भाई। देसी गन रुकना जरा। अबे फ्लेयर भी है मेरे पास। मैंने मार दी। आ गया ड्रॉप अपना। AWM मिल जाए सिर्फ मुझे। फिर देखो कैसे ठोकता हूँ एक एक को। दिख जा। बूट कैंप के अंदर है। बूट कैंप में है कब से पब्लिक? रुक जा भाई। तुझे AWM से मारूंगा मैं। रुक जा तू सिर्फ रुक जा। 2 मिनट रुक जा। अपना ड्रॉप आ रहा है। अपना ड्रॉप आएगा। अपना ड्रॉप आ गया। अपना ड्रॉप आ ही गया। अरे कोई है नजीक ही है। ऐसे क्या? उसको ठोकता हूँ। AWM है क्या अंदर? वाह भाई वाह। मैं ले रहा हूँ AWM। अरे एयर सप्रेसर भी है क्या? वाह आजा। ओम की बुलेट्स तो आ गई ना। चल भाई अब बंदा दिखा तू। कहाँ पे था फिर? इधर कहीं पे है पर दिख नहीं रहा। फायर रिसर्च हुआ 205 के साइड। अबे यार लैग हो रहा है थोड़ा। रुक जा कवर दे दे थोड़ा। ये रहा घर में। अरे यार मुझे मार दिया।
अरे लैग हो रही है बहुत। उसके पास लेवल 1 का हेलमेट है जो घर में है। स्मोक फेंक और अरे स्मोक फेंक और रिवाइव करो। स्मोक नॉक। फेंक के हाँ स्मोक फेंक के बोला यार। कर रहा हूँ। अरे नहीं बचूंगा अभी। बस अभी रिवाइव कर दो। क्या कर रहे हो यार, यहाँ पे मार दिया मैंने सबको। अरे ये सबको रिवाइव कर रहा हूँ यार मैं। दोनों रिवाइव हो गए थे नॉकआउट। दोनों नॉक थे क्या? यहाँ पे मार दिया मैंने। कितना स्मोक कर दिया मैंने पे। अबे जोन तो देखो कहाँ पे है। हाँ मुझे पड़ रही है अमित मार इसको। रुक जा, देखने तो देखा पर। एनिमी सेट करो यार। खत्म। चलो देख यहाँ पे 2 मार दिए भागो इसके। अभी। और एक था यहाँ पे। जोन में चलो। चल चल भगा मेरे सती। अबे भगा भगा, साइड से भगा, साइड से भगा, नॉक हो जाऊंगा यार। क्या वीर, डरा दिया तूने। नहीं होने दूंगा तू टेंशन मत ले। जान हाथ में आई थी भाई। रुक जा, इसको ठोकता हुआ आवाज आ रहा है। कहाँ था? मुझे चलो उसको ड्रिंक मारते विंक हैं। दे दो। अबे सामने स्क्वाड है पूरा। कहाँ पे? यार फाइट मत लो, हमें आने दो। रनिंग हेडशॉट दिया था भाग गया पता है। है। हाँ वो भाग गया। मैंने भी एक बॉडी दिया उसको। मैंने एक को रनिंग हेडशॉट दिया था AWM का। चल चल मार देते हैं उसको। क्या कर रहे हैं ये पता नहीं। सबको मार दिया मैंने। आ जाओ। वीर इस टाइम मेरे किल्स अरे देख तू। इस टाइम मेरे किल्स देखना। किल्स देखना मेरे इस टाइम तो। चिकन 10 डिनर 15 तो वही अगर के होंगे। 16 है अभी तो। वही तो बोल रहा हूँ। मेरा फ़ोन इतना गर्म हुआ है ना। चार्ज नहीं है क्या पता नहीं, फुल तो चार्ज हुआ है। लेके जा भाई। मैंने अपना गन मेन वाला गन फेंक दिया। क्या कोई घटिया सा गन उठा लिया मैंने। एक को पता है अभी रनिंग हेडशॉट दिया। प्रोन होके जा रहा था सीधा हेडशॉट। मजा आ गया यार। अबे ड्रॉप है यहाँ पे। अबे यहाँ पे ड्रॉप है, लूट लो जिसको हेलमेट वेस्ट चाहिए। ड्रॉप ऑफ क्या करना? नहीं मुझे, मेरा तो सब वो रेडी है। मुझे तो सब चाहिए। चिक पैड मिला, वाओ। मेरा फोन इतना गर्म हुआ है ना। अबे यार पानी के उस साइड जाना पड़ा ना तो बहुत गंदा मरेंगे हम। देखो उस साइड बंदे में कुछ। बंदे बंदे। डायरेक्शन डायरेक्शन। Enemies ahead. अरे भाई भाई भाई। एनिमी क्लियर कराओ। Enemies ahead. Enemies ahead. मार ही दिया, अब क्या करना। इधर है बंदा। पता नहीं। उस साइड उनको कोई तो मार रहा था।
इस साइड में भी होगा कोई। ये रहा एक बंदा। अबे यार मेरा फोन चिपक गया। अबे यार ये फोन की स्क्रीन भी ना। यहीं से पड़ रहा था मुझे। कहाँ से? नेड आपने किया था क्या देसी गन? अरे यार भाई साहब क्या लैग हो रहा है गेम। वाह भाई साहब वाह क्या लैग हो रहा है गेम। माँ कसम मजा आ अरे गया। कोई रिवाइव तो करो। अरे कैप्टन वन को रिवाइव कर दो। अबे मैं कहाँ हूँ देखो तो। कोई जरूरत नहीं रिवाइव की। अरे खत्म। किल्स देखो मेरे। बाय बाय बाय। मेरे किल्स देखना इस टाइम। रिवाइव। हाँ देखते हैं। मेरा तो 4 है। अरे बाप रे 20। AWM से शॉटगन से सबसे ठोका है। वाह बे वाह। अबे देख 20 20 5 2 4 25 19 31 ना। हम्म 31 किल्स यार वाह।